नमाज पढ़ते हुए सजदे में जाते हुए या फिर रुकू में जाते हुए अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि उनको अपने घुटनों में से पटाखों की आवाजें आती हैं और लोग इस मसले की वजह से बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं। बेसिकली इन आवाजों को क्रैपिटस साउंड कहा जाता है, जो कि अगर पेन फ्री है यानी इस आवाज के साथ आपको कोई दर्द महसूस नहीं हो रही तो फिर क्रैपिटस साउंड कोई इशू नहीं है। और कुछ लोगों को इस क्रैपिटस साउंड के साथ दर्द भी महसूस होती है, तो हो सकता है कि आपको आर्थराइटिस हो या इसके अलावा भी कुछ ऐसी बीमारियां हैं जिसके अंदर आपको ये आवाज और दर्द जो है वो दोनों एक साथ महसूस होगी। अगर आपको इस तरह का कोई मसला है तो ये एक वर्जिश मैं आपको बता रहा हूं, ये अगर आप रेगुलरिटी से करेंगे तो आपकी जो आगे वाले पट्टे हैं जिसको हम क्वाड्रिसेप कहते हैं ये मजबूत होंगे और इस मजबूती की वजह से आपके जो क्रैपिटस साउंड है वो काफी हद तक कंट्रोल हो जाएगी। करना आपने ये है कि जिस तरह कोई भी दीवार हो, दीवार के साथ आपने टेक लगा लेनी है। टेक लगा के आपने अपने घुटने जो है वो 90 डिग्री तक बेंड कर लेने हैं या उसे थोड़े से ऊपर रखने हैं और इस पोजीशन को आपने इस तरह होल्ड करके रखना है।